हेलो। हेलो गुरुजी प्रणाम। हाँ, आपका प्रणाम स्वीकार है, आपको भी प्रणाम। बोलिए बोलिए। गुरुजी बहुत बहुत मेहरबानी, आपने मेरा फोन उठा। हाँ गुरुजी बहुत दिनों से, मुझे 6 महीने हो गए गुरुजी हाँ हाँ हाँ। आपकी वीडियो सुनते, और मैंने लिख के भी रखी है एक एक वीडियो। और बाप, गुरुजी मैं लिखना बहुत नहीं धन्य हो गई। इतना ज्यादा कष्ट ही लेना, बस सुन लेना, सुनते जाना, गुरुजी क्योंकि वीडियो आंसर बहुत तो कुछ नहीं है, आपकी वीडियो में सब कुछ खोल के बोला हुआ है, सब प्रवचन में, लेकिन हाँ। उत्तर देखो तो कुछ। सच्चाई जो होती ना, हाँ जी। वो कोई बोलते हैं ना, माई का लाल हाँ छुपा जी। नहीं सकता। और हाँ जी जो गुरुजी। सचमुच में सच्चाई होती है ना, सत्य हाँ जी। होता है ना, वह कभी छुप भी नहीं सकता। जी हाँ माने जी। हमने कितनी भी जोर जबरदस्ती की हाँ कि जी। सत्य को छुपाए, तो हाँ जी। अगर वो छुपाया जा सकता है तो वो सत्य जी ही नहीं होगा। तो जी। सत्य को कोई भी जोर जबरदस्ती छुपाया नहीं जा सकता। सत्य माने ही परमात्मा होता है, और जी। परमात्मा ये सब के लिए होता है, क्योंकि परमात्मा हमारा बाप है और हम हाँ ही जी। उसके बच्चे हैं। वो हाँ जी। हमसे बड़ा है, हम छोटे हैं, हम गुरुजी उसके अंश है। मुझे काफी दिन से, मुझे 2-3 महीने बाद ही मुझे धुन आ गई थी। और हाँ जो हाँ आप बोलते हैं जैसे प्रवचन में कि कंटिन्यू बराबर वो चलती है, कभी आती है नहीं, मैं ध्यान नहीं देती हूँ गुरुजी, जैसे आप बताते हैं प्रवचन में बिल्कुल ऐसा ही बिल्कुल करती हूँ, ध्यान नहीं देती, वो आती बराबर रहती है, बहुत सूक्ष्म वाली आती है मुझे शुरू से गुरुजी। देखो, ये जो और ध्यान शब्द जो कहा गया है ना, जी। ध्यान जो भी होता है वो हम परमात्मा के लिए ही करते हैं। जी हाँ जी लेकिन गुरुजी। जब परमात्मा ही हमारे पास आ जाए, फिर जी। ध्यान किसका करे और क्यों करे? जी हाँ जी। बराबर कि नहीं? हाँ जी। हम अगर किसी को बातचीत कर रहे हैं, किसी हाँ जी। मेहमान के लिए फोन पे बोल रहे, आ हाँ जाओ जी। कभी न कभी, हाँ आप जी। आते नहीं है, हाँ जी। और ये हो गया ध्यान। हाँ लेकिन जी। एक दिन वो अचानक आ ही गए, हाँ जी। तो फोन करेंगे क्या उसको? नहीं। अभी वो सामने ही ना। नहीं। तो आ ऐसा गए ही ना। है, जब परमात्मा हमें प्राप्त हो जाता है उसकी ओर से, उसकी मर्जी से, हाँ जी। उसके हुक्म से, या जी। उसकी हुकूमत हमारे ऊपर जब हावी हो जाती है या हाँ जी। चलने लगती है, हाँ जी। उसको हम कहते हैं सार शब्द। सार शब्द की जी। हमें प्राप्ति हो गई, हमारे जी। राम नाम हमें मिल गया, और वो जी। देने वाला परमात्मा होता है। हाँ ये जी। जो लोग कहते हैं ना, गुरुआ लोग, कि राम नाम हम आपको दे देंगे, हाँ जी। राम नाम और सार शब्द एक ही बात है। जी। राम नाम को लोगों ने अलग अलग प्रकार का अलग अलग नाम हाँ। देके हाँ रखा जी। है, हाँ लेकिन जी। है वो परमात्मा एक ही। परमात्मा और ही है। ये जो राम नाम, अभी उसके राम के बाद में नाम आ गया ना, तो हाँ लोगों जी। को ऐसा लगता है कि वो कोई जपने वाला नाम होगा, कोई सांसों पे लेने वाला नाम होगा, या जी। कोई अंदर के अंदर उसका अनुभव करना वही नाम होगा, या हाँ जी। उसका कोई रिपीटेशन हम कहते हैं ना, हाँ जाप जी। अजपा, जी। या उसकी कोई धुन सुनना उस हाँ नाम जी। की। जी। रहते हैं ना ऐसे कुछ कैसेट भी निकाले हैं ना, हाँ जी। कि जैसे राम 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 राम, या हाँ जी। राम का भजन काफी होता हाँ। है, ऐसी धुन। काफी उसको वीडियो बना बना उसको के हाँ, ऐसे। उसको भी धुन बोलते हैं, लेकिन वो बना हाँ। बनाया है। आपने क्या हाँ कहा जी। अभी? वो बनाई हुई है। जो भी बनाया होता है, यानी जिसकी भी निर्मित होती है, उसका नाश होने वाला ही है। हाँ और जी। जो भी बनाया जाता है, अगर हमने उसको कहा कि यही धुन है, यही परमात्मा है, यही हाँ परमात्मा जी। का नाम है, तो ये गलत बात है, ये झूठ है। ऐसा कोई परमात्मा नहीं हो सकता। नहीं हो सकता। परमात्मा का मतलब ही है कि वो सहज में प्राप्त होता है, सहज में माने प्राप्त उसकी होता ओर है। से, माने। वो मैंने, जैसे गुरुजी आप कहते हैं कि खुद का प्रैक्टिकल है गुरुजी, मैं पहले सत्संग भी गई हुई हूँ 2-4-6, लेकिन मेरा मन नहीं मानता था। मैं पूजा भी करती थी, पूजा में ध्यान भी देती थी, लेकिन वो नहीं लगता था मन। और मैं बार बार यही सोचती थी कि वो क्या चीज है जिससे मोक्ष मिलेगा, जहाँ परमात्मा मिलेगा। मैं यही बार बार सोचती थी, और आज मुझे वो मिल गया गुरुजी। मैं सत्संग में जाती थी तो देखती थी उनकी मान बढ़ाई, और वो सब बड़ा बड़ा सत्संग प्रवचन और वो सब, तो हाँ ऐसे लगता था जैसे ये दुकानदार बैठे हैं, उन्होंने दुकानें खोली हुई हैं। हाँ, तो उसको तो हम क्या वही कहते आता हैं? था दिमाग अहंकार। में। अहंकार।
हाँ जी, हाँ जी, यानी उन्होंने ऐसा लिखा है कि हमारे मिट्टी में परमात्मा है, हमारे हाँ जी, मिट्टी में मोक्ष है। यानी ये वो मोक्ष से बड़े हो गए, परमात्मा से बड़े हो गए ना, क्योंकि उनके हाथ में ही परमात्मा है, उनके हाथ में ही मोक्ष है। हाँ जी, तो एक नाशवान आदमी, हम नाशवान ही है ना, हाड़ मास के है ना, जी गुरु जी। हमारी निर्मित हो गई तो हमारा नाश होने होता ही है। हमारा तो नाश होना ही है हम एकदम। हम कितने 100 साल के मेहमान है, कोई 50 साल का है, तो कोई हाँ जी, तो इसमें अगर हम डिंगे मारने लगे, और परमात्मा तो आजन्मा है ना, आदि अनादि से है ना, पहले से ही है ना, अनंत काल से है ना, हाँ, उसकी हम तो तो नहीं है ना, कोई सीमा ही नहीं है, वो तो अपार है, बराबर। और वो अनंत है। संपूर्ण है। आज कोई आदमी कहता है कि मैं संपूर्ण हूँ, मुझे अभी कुछ किसका नहीं। कोई लेना नहीं, किसको देना नहीं, कोई चाहत नहीं, कोई मेरे अंदर शेल्ड्रिपू नहीं है, ऐसा है क्या आदमी? नहीं। तो ऐसा है, अगर उसको अंदर कोई शेल्ड्रिपू भी नहीं होंगी, लेकिन खाना तो उसको खाना ही पड़ेगा, खाने की तो चाहत होनी ही पड़ेगी कि नहीं, सोने की चाहत, तो खाना है। हाँ, सोना भी उसको पड़ेगा कि नहीं, फिर सोना भी एक क्या होगा, वो चाहते ही हो गई ना कि मुझे सोना जाना है, नहीं अभी मुझे नहीं रहा जा रहा है, मुझे सोना ही पड़ेगा। माने जिंदा जब तक हम है, हाँ, जब वो तक जिंदा है, वो जब तब तो तक करना पड़ेगा, तब तक चाहत होगी ही। ये शेल्ड्रिपू हमें छोड़ने वाले नहीं है, लेकिन कम या ज्यादा, कम या ज्यादा। तो जो गुरु वालों कहते हैं ना, आप शेल्ड्रिपू आपके मुट्ठी में ले लो, जैसे वो कहते हैं ना हमारे मुट्ठी में मोक्ष है, हमारे मुट्ठी में परमात्मा है, तो उनको भी बोलो कि आप तो बोलते हैं कि हमारे बंधन में रहो, ऐसी साधना करो, वैसी साधना करो, पूरे शेल्ड्रिपू अपने हाथ में ले लो, अपने बस में करो। शेल्ड्रिपू हमारे ऊपर हावी नहीं होना चाहिए, हम ही शेल्ड्रिपू पर विजय करना चाहिए। जब हमारा विजय हो जाएगा, हम जीत जाएंगे, शेल्ड्रिपू को हराएंगे, तब हमें परमात्मा मिलेगा। अरे क्या हुई बात। और वही गुरुआ के लोगों को हाथ में देखो, बड़े बड़े मोबाइल है, हाँ जी, सब ऊंचे ही, गाड़ियों से जाते हैं गुरु जी, जहाज से जाते हैं, गाड़ी से जाते हैं, उमान बढ़ाई के लिए, वो सब मैं यही मैं सोचती थी कि भाई ये सब तो अपनी मान बढ़ाई के लिए है, इनके पास कुछ नहीं है। तो बात तो बहुत करते प्रवचन में, शेल्ड्रिपू छोड़ना चाहिए, सब चाहत छोड़ दो। जी गुरु जी, भागवत में कहा है कृष्ण ने बाद में कि भाई गुरु कैसा होना चाहिए, और हिंदू धर्म में गुरु बिना मुक्ति नहीं है, गुरु बिना ज्ञान नहीं है, तो वो गुरु कौन होना चाहिए जिसे मुक्ति मिले? तो गुरु आप हैं गुरु जी, सर्वश्रेष्ठ गुरु आप हैं। यही स्वयं परमात्मा होता है, और वही चल के हमारे जीवन में आ जाता है। आ गए कोई आदमी हमारे जीवन में आ गए तो क्या नई बात है गुरु जी, जिससे मुझे शब्द मिला है गुरु जी, हर एक के जीवन में कोई न कोई आता है। किसके जीवन में स्त्री आती है, वो पत्नी बन जाती है, किसके जीवन में पुरुष आ जाता है, वो उसका देव ये बन जाता है। तो बात ऐसी है, हमारे आपस में कोई आए कोई गए, अरे हम भी नाशवान तुम भी नाशवान, उसने गुरु का लेबल लगा दिए, वो बोला कि मैं गुरु हूँ, तू शिष्य है, मैं तुम्हारे जीवन में आ गया हूँ, तो ये क्या नई बात हो गई, ये तो आपस का मामला ही, ये तो चलेगा ही। तो इसमें कोई राम नहीं है या कोई परमात्मा नहीं है। तो गुरु उसको ही कहा गया है कि जो परमात्मा होता है ना, वो खुद ही चल के हमारे पास आता है, क्योंकि उसकी ही वो ताकत है, वही वो सामर्थ्यवान है, वही वो उतना बुद्धिवान है, या समझो सर्वज्ञ है, सर्व ज्ञान उसको है, उसको सब कुछ कण कण की, उसको कण कण में समाया है, उसको हर चीज की वो है। उन्होंने बच्चों के, अपने बच्चों के लिए इतने अनंत ब्रह्मांड की निर्माण की है। देखो ब्रह्मांड भी निर्माण हुए हैं, मैं क्या कहा है कि मैं ऐसा नहीं कहता कि ब्रह्मांड भी आदि अनादि से है। हाँ, उसको आदि अनादि से क्यों कहा जाता है कि वो बहुत पहले से है, यानी पहले से ही है। जैसे समझो कि परमात्मा आज परमात्मा जैसा प्रकट हो गया, परमात्मा प्रकट हो गया, ये भी कहना गलत है, लेकिन समझो पहला परमात्मा और उसके बाद ही, उसमें 1 मिलीमीटर का अंतर नहीं, और ये जगत है, जगत माने यही अनंत ब्रह्मांड है, इसलिए हम उसको भी ये कहते। लेकिन परमात्मा के बाद वो है ना
इसलिए उनकी निर्मिति हो गई है। वो भी चाहे तो ऐसा अब जो करोड़ों बरस समझो या आदि समझो, आदि अनादि से है ये अनंत ब्रह्मांड भी, लेकिन परमात्मा के बाद वो तैयार हो गए ना, तो इसलिए जो भी तैयार होता है वो ढहने वाला ही है, उसका नाश होने वाला ही है, वो मिटने वाला ही है। चाहे फिर मिट गया वापिस, जैसे हम कोई वृक्ष होता है, काट दिए बराबर, वृक्ष गायब हो गया, बाद में वहां हम बो देते, वापिस हो या आ जाता है, या ऐसे भी आप आ जाता है। तो बात ऐसी है कि ये प्रक्रिया चालू ही है। तो परमात्मा अगर हमें पाना है ना, तो ये अनंत ब्रह्मांडों में जो हम रहते हैं, हम खुद ही एक नाशवान ब्रह्मांड में रहते हैं, यानी जो अनंत ब्रह्मांड में चाहे कहीं रहता है, खुद अगर ये अनंत ब्रह्मांड ही खुद में खुद नाशवान है, तो उसमें हमारे जो भी विचार हो गए, तो वही ब्रह्मांड में निर्माण हो गए विचार, तो वही निर्माण होने वाले विचार वो भी नाशवान है। वहाँ जो भी कल्पना हमारी होती है जगत में, हम है तो हम जो भी कल्पना करते हैं तो वही भी जगत की निर्मिति है, क्योंकि वो कल्पना भी इसी जगत में आई है, तो वो कल्पना भी क्या है, नाशवानी है। तो मुद्दा यही है कि ये अनंत ब्रह्मांड में जो भी हम विचार करते हैं, कल्पना करते हैं, या ये पूरा ये शरीर है, या शरीर के अंदर बाहर ऊपर नीचे दाएं बाएं अगल बगल जो भी कुछ है, जो भी दिखने वाला है, कानों से सुनाई देने वाला है, या जो भी कल्पना है, विचार है, मन है, शरीर है, इंद्रिय है, ये शरीरपू है, जो भी अच्छा है, बुरा है, शुभ है, अशुभ है, ये सब कुछ नाशवान है। इससे कोई भी परमात्मा से ताल्लुकात नहीं है, या मोक्ष से इसका कोई संबंध नहीं है। अभी सोचो ऐसा कैसा फिर होगा, तो कितनी सहज बात है। अभी उसकी मर्जी, हाँ, लेकिन उसके मर्जी से वो अगर हमारे अंदर आ गया तो बात अलग है, बराबर। लेकिन हमने यही का दिया और यही का लिया, यही की मिट्टी और यही मिट्टी दूसरों को दे दी, तो बात क्या अलग है यार भाई, यही की मिट्टी है ना, बस तूने वही उठाई दूसरों को दे दी, तेरा तो कुछ भी नहीं है। हाँ, तो तू जो भी करेगा, साधना भी करेगा, सब उसी का है, साधना भी तू करेगा। अरे यही की साधना है, यही का शरीर है, उसी शरीर की साधना कर रहा है, तू नया क्या कर रहा है? अरे मंत्र जप कर रहा है, अरे मंत्र भी यही के बने हैं, और यही के मंत्र है, किसी ने बनाए होंगे, किसी धर्मग्रंथ से उठाए होंगे, या तूने ही तैयार किए होंगे, चाहे उसका अर्थ बहुत अलग हो, बहुत अच्छा हो, लेकिन यही के शब्दों से तैयार हुए, यही के भाषा से तैयार हुआ है ना, यही से आकारों से वो तैयार हुआ है ना, तो यही का लिया और यही तू दूसरों को दे रहा है, तो उसमें कहाँ परमात्मा आ गया, कहाँ मोक्ष आ गया? तो हम जो भी करेंगे यही में, ये अनंत जो ब्रह्मांड है उसमें कुछ भी हमने तैयार भी किए, दिखने में तैयार हमने किए, लेकिन जो भी तैयार होता है वो सब कुछ ये होता है, यानी शरीर से भी हम ध्यान भी किए, वो भी क्या हुआ, हमारी निर्मित है ना। हम बैठे तब ध्यान होगा ना, हम आंख बंद करिए तभी ध्यान हो जाएगा ना, यानी वो भी एक बायो प्रोडक्ट ही है ना, हमने तैयार किया है। ध्यान भी हमारा हम ही करते हैं ना, हमारा मन का ही करते हैं। लेकिन जो कबीर साहब ने कहा है, जो भी परमात्मा होता है वो सहज में होता है, आपे में आप होता है। तो आपे में आप मतलब ये अलग लेते हैं, आपे में माने हम ही आत्मा है, हम ही परमात्मा है, हम ही सब कुछ है, ये इसका मतलब यही लेते हैं, हम ही हमको ढूंढना है। अरे भाई, बच्चा घर में है, हमारे आंखों के सामने है, और हम बोले कि बच्चा ढूंढना है, कितनी मूर्खतापूर्ण बात है। आपे में आप ऐसा माना है क्या? तो अरे भाई, आप वही आपको क्यों ढूंढ रहे हो? आप तो हो ना, आप तो कुछ जानते हो। तो उसका मतलब है, आपे में आपका मतलब है, जो कहते हैं ना, आपे आप हो जाता है, ऑटोमेटिक हो जाता है, उसको इंग्लिश में ऑटोमेटिक कहते, तो वैसा परमात्मा ऑटोमेटिक हमारे अंदर आ जाता है। फिर वो कैसा आता है, क्यों आता है, उसको क्या पड़ी, तो वो अलग विषय है। तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, जिसका भाग्य होता है वो आपे आप आता है,
आपे में आप नहीं, आपे आप आता है, यानी वो सहज में आ जाता है। सहज में क्यों? उसके लिए आपने कुछ किए ही नहीं है, करा ही नहीं, किया और कर ही नहीं सकते। नहीं किया गुरुजी, कुछ भी नहीं किया। सिर्फ मैंने मन से प्रवचन सुने हैं गुरुजी। मेरा मन ये कहता था कि हाँ एक ना एक दिन मुझे जरूर मिलेगा। और गुरुजी मेरे अंदर पाप और वो नहीं है, मैं सबका भला सोचती हूँ और मतलब किसी का दुख मेरे से नहीं देखा जाता गुरुजी, मैं सबका साथ देती हूँ। और मैंने जिंदगी में बहुत बहुत कष्ट भोगे हैं गुरुजी। अब तक मैंने 50-55 साल की उम्र हो गई है मेरी, और 2 बच्चे हैं मेरे बेटे। और उस दिन से मैंने 4 शब्द मुझे सुना है, मेरे बेटे की नौकरी भी लग गई है गुरुजी। वैसे मैं गुरुजी इस चीज पे ध्यान नहीं देती, मुझे धन माया दौलत कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ परमात्मा चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए। सिर्फ एक परमात्मा का साथ होना चाहिए। उसी दिन से गुरुजी मेरे सब कार्य सिद्ध हो रहे गुरुजी। हम कहते हैं ना, हमको बच्चा भी हो गया ना, तो जब बच्चा जन्म लेता है ना, वो साथ में उसका भाग्य भी लाता है, माने उसके कर्म वो लाता है, बराबर। और उसके कर्म के हिसाब से उसका पूरा जीवन चलता है। हम उसके लिए क्या कर सकते? कुछ नहीं कर सकते। ये तो एक तो हमारा अहंकार है, हम बच्चों के लिए कुछ तो भी कर रहे हैं। या कोई बच्ची है, या हमारी वो बहू बन जाती है, या हमारी खुद की बच्ची है, किसी दूसरे पराई घर में जाती है, तो जब बच्ची भी पैदा हुए ना, तो उसमें उसका साथ में उसका उसने कर्म लाया है, भाग्य लाया है। हाँ जी, हम कुछ भी नहीं कर सकते। ये तो हम अहंकारवश बोलते हैं कि हमने उसके लिए इतना किया उतना लिया, तो यही क्या मैं बोल रहा हूँ, यही क्या लिया यही क्या दिया, तो भाई यही के कर्म है, यही का भाग्य है, उसने लाया और उसको मिल गया। तो देखो बच्चों को भी नौकरी लग गई, या बच्चों का भी अच्छा हो गया, लड़की का भी अच्छा हो गया, तो उसका भाग है, उसका कर्म का भाग है, बराबर। उसमें कोई दखल अंदाजी परमात्मा नहीं करता। क्योंकि देखो अगर हर इसमें परमात्मा ने दखल अंदाजी कर दी, तो फिर कर्म भोगेगा ही कोई नहीं। कर्म कैसे? हाँ जी, कर्म कैसे भोगेंगे? हाँ, तो फिर वो ये हो गया, चलो परमात्मा की मान बढ़ाई कर लेंगे, फिर परमात्मा बस आशीर्वाद दे देगा, बच्चा तेरा भला हो जाए, बस भला हो जाएगा। वापिस कोई बुरे कर्म करेंगे, वापिस परमात्मा के पास जाएंगे, परमात्मा की मान बढ़ाई करेंगे, बस परमात्मा आशीर्वाद देगा, बच्चा तेरा भला हो जाए। तो इससे कुछ होने वाला नहीं है, एक टाइम पास हो जाएगा, या ऐसा कोई परमात्मा नहीं होता, बराबर। वो अगर परमात्मा है, अगर वो किसी की मान बढ़ाई में आ जाए, तो वो कैसा परमात्मा होगा? उसको फिर अहंकार है, मान बढ़ाई किस में आएगा? वो अहंकार ही आ गया ना, अहंकार आ गया। जिसको शिलरिपो जिसके अंदर होते हैं, जिसको चाहत होती है कि मेरी मान बढ़ाई करो। देखो अभी आजकल जो गुरु लोग भी क्या करते हैं, शिष्यों के द्वारा अपनी पूजा करवाते हैं, अपने पैर दबवाते हैं, अपना जो पाव का तीरथ देते हैं, चरणों का तीरथ देते हैं। हाँ जी। तो ये क्या है? अपनी आरती करवाते हैं। हाँ जी। तो माने वो भी, उनको भी चाहत है ना मान बढ़ाई की। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अहंकार, उनके अंदर अहंकार ठसाठस भरा है ना। जी गुरु जी। नहीं तो अगर वो सचमुच में गुरु होते, अगर खुद को समझ रहे कि मैं गुरु हूँ, तो कोई एक आदमी दूसरे आदमी से कोई सेवा नहीं लेगा, बराबर की नहीं? यही बात हो गई ना। हाँ जी। तो भाई मैं भी बड़ा नहीं हूँ, तू भी बड़ा नहीं, हम सब सरीके हैं, बराबर की नहीं? तो तू मेरी मान बढ़ाई क्यों करा? और जो भी गुरु अपनी मान बढ़ाई करवा लेता है, यानी अपनी खुद की पूजा आरती करवाता है, गले में माला डलवाता है, गुरु की आरती होती है। हाँ, तो उससे क्या होने वाला है? उसका ही बुरा होने वाला है। किसका? गुरु का। क्योंकि वो अहंकार से लबालब भर जाता है ना। देखो शिष्य जो होता है, गुरु की मान बढ़ाई करता है ना, उसके गले में माला डलवाता है, उसकी आरती करता है, उसकी पूजा करता है, उसके पांव दबाता है, वाह करता है, दूसरों को भी उसकी वाहवाही, गुरु की वाहवाही दूसरों को भी बताता है, मेरा गुरु ऐसा, मेरा गुरु वैसा है, या गुरु के सामने ही वाहवाही करता है। तो बात ऐसी है, तो वहाँ जैसा मेंढक होता है ना, हाँ जी, वो जैसा फूल जाता है ना अहंकार से, वैसा ही ये जो गुरु होता है वो भी भर जाता है अहंकार, घमंड से। तो घमंड, हाँ, उसके अंदर वही घमंड आ जाता है, अहंकार आ जाता है। और जहाँ भी अहंकार आ जाता है,
वहाँ कैसा परमात्मा वहाँ मिलेगा? परमात्मा नहीं होता। अहंकार का मतलब माने मैं ही मैं हूँ, बराबर कि नहीं? क्योंकि जब उसके गले में माला डाली जाती है या उसकी आरती हो जाती है तो वो खुद को परमात्मा ही मानेगा ना। हाँ जी। तो अगर वो खुद को परमात्मा मान रहा है, मान चुका है, अगर वो भी उसके मुंह से भी बोल रहा है कि मैं परमात्मा हूँ या मैं कोई अलग हूँ, सबसे अलग हूँ, तो उसका मतलब क्या होगा? उसमें अहंकार ही आ गया। अहंकार आ गया। तो और फिर वो क्यों दूसरा परमात्मा दिखाएगा? क्योंकि खुद परमात्मा होकर बैठा है ना वो। तो इसीलिए जितने भी गुरुआ लोग हैं और जो भी ऐसे काम करते हैं, अपनी मान बढ़ाई करवा लेते हैं, पूजा करवा लेते हैं, आरती करवा लेते हैं, तो उनके शिष्यों को कोई परमात्मा नहीं मिला। उनको तो नहीं मिलेगा, उनको तो कैसा मिलेगा? वो तो खुद परमात्मा होकर बैठे, तो वो तो बात ही अलग है। उनके पास ही नहीं है परमात्मा, वो खुद ही परमात्मा हो गए ना, हर मास के परमात्मा बन गए ना। हाँ जी। तो उनके अंदर तो कोई ओरिजिनल परमात्मा नहीं है, क्योंकि उन्होंने खुद को डिक्लेयर कर दिए है। और जो शिष्य होते वो उनको मान रहे, यानी वो शिष्यों को भी हर मास वाला परमात्मा पसंद है, यानी हर मास ही पसंद है, माने शरीर ही पसंद है। माने उसका अर्थ ऐसा होता है कि शिष्यों को भी अगर वो मर जाएंगे तो उनको हर मास का देह ही मिलने वाला है, माने कोई न कोई उनको योनि जो है 84 लाख योनि मिलने ही वाली है, क्योंकि उनको चाहत ही हर मास है ना। हाँ जी, हाँ। शरीर है ना, तो उनको अलग अलग शरीर मिलने वाला है। कितनी सहज बात है, क्योंकि उसकी चाहत ही वही है, क्योंकि उन्होंने परमात्मा ही हर मास का मान लिए है, परमात्मा ही शरीर का मान लिए है। तो उन्होंने मरने से पहले ही वो चाहत रखी है ना कि मुझे 84 लाख योनि मिलेगी और अलग अलग प्रकार के देह मिलेंगे। अच्छी योनि में जाना, वो ऐसे बोलते हैं मुझे अच्छी योनि मिलेगी। अच्छी योनि माने योनि क्या है? 84 लाख योनि की बात तो कोई योनि नहीं ना, तो 84 लाख योनि में अच्छी योनि। हाँ जी, हाँ जी। हाँ, तो मैं कुत्ता बनूंगा, लेकिन अमीर घर का कुत्ता बनूंगा। लेकिन कुत्ता तो कुत्ता ही होता है ना, कुत्ता ही होता है। तो ऐसा है। चलो, ज्ञान नहीं ना, मनुष्य को ज्ञान नहीं है। ज्ञान नहीं है, माने कैसा है, ये घोर कलयुग है, बराबर। हाँ। देखो फंसाने वाला फंसा रहा है, लेकिन हम क्यों फंसने जा रहे हैं? तो सुनो प्रवचन, सुनो प्रवचन, सुनो प्रवचन, बराबर की नहीं? सही किया गुरुजी, मैंने प्रवचन सुने, मैंने सवाल जवाब नहीं किए गुरुजी। मैंने आपके हर प्रवचन में हर क्वेश्चन का आंसर है गुरुजी। कुछ भी अगर मन में आता है उसी का जवाब आपके प्रवचन में खुद ब खुद मिल जाता है गुरुजी। इसलिए आंसर तो कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है प्रश्न तो। पर आपके तब तक मैं सुबह मॉर्निंग में प्रवचन ना सुनूं तो मुझे कुछ नहीं अच्छा लगता। और शाम को भी मैं एक प्रवचन डेली सुनती हूँ। 2 प्रवचन आप बताते हैं गुरुजी, तो मैं 2 ही प्रवचन सुनती हूँ बराबर। जो प्रवचन है ना, ये सत प्रवचन है, इसलिए उसका चस्का लग गया ना आपको। जी बहुत ज्यादा गुरुजी, बहुत ज्यादा। देखो झूठ जो होता है ना, वो इतना दिन नहीं टिकता। अभी देखो 1000 के ऊपर प्रवचन हो गए और लोग लाखों लोग सुन रहे हैं, हर रोज सुन रहे हैं। लोग तो ऐसे बोलते हैं गुरुजी के हमें अभी तक नहीं आई, हमें सुबह आ गई, हमें शाम नहीं आई, हमें ये हो गया, हमें वो हो गया। लेकिन आंसर तो आपके प्रवचन में मिल जाता है गुरुजी, फिर भी दिमाग नहीं, लोगों को ज्ञान नहीं इस चीज का। बात ऐसी है, वो बात बराबर कर रहे हैं कि मुझे गुण आई, मुझे नहीं आई, आज आई कल नहीं आई, आई ही नहीं। माने चलो एक तो समझ रहा है कि उनको कुछ तो भी चाहत है, परमात्मा के लिए कुछ तो भी वो कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि हमें भी होना चाहिए, यानी परमात्मा की ओर उनका कदम बढ़ रहा है, बराबर। तो यानी अच्छी बात है, वो अच्छा संकेत है। यही पर देखो जो भी आप कर रहे हो परमात्मा सब कुछ देख रहा है, लेकिन कुछ कमियां हमारे अंदर होगी कि नहीं, कोई किसी का लेना देना होगा कि नहीं, वो अपने बच्चों का लेना देना यही चुकता करने को कह रहा है। लेकिन अभी जो भी चुकता हो रहा है ना, उसके नजर निगरानी में हो रहा है। जब भी आप प्रवचन सुनना शुरू कर दिए, माने ऐसा समझो कि परमात्मा का
कृपा दृष्टि का वर्षा या परमात्मा की नजर आपके ऊपर पड़ी है, माने आप उनके पास जाना चाहती है या परमात्मा आपके पास आना चाहता है, इसलिए तो आपको ये बुद्धि हो गया और प्रवचन सुन रहे हैं, बराबर, और सुन रहे हैं तो मान भी रही है, आपको अच्छा भी लग रहा है, तो जहां सत होता है वो अच्छा ही लगता है, माने ये शुभ संकेत है और परमात्मा फिर मिल ही जाता है और आपको मिल ही गया है। वैसे लोग बाकी सुन रहे हैं उनको भी वैसा ही घटेगा, लेकिन परमात्मा कोई ऐसी वस्तु नहीं है कि बस हमने चाहत कर दी तो परमात्मा को समझता नहीं क्या, इतने लोगों को प्राप्त हो, मुझे प्राप्त क्यों नहीं हो रहा है, या कुछ लोग तो इतने संशय होते हैं कि ये लोगों को भी प्राप्त विप्त नहीं हुआ, ये ऐसे ही अपनी मान बढ़ाई कर रहे हैं और ऑनलाइन में बता रहे भाई क्यों पड़ी है, क्या मान बढ़े लिख के लिए कि आपको पैसा दिए है, अरे आपको तो उल्टा आपके खर्चे से फोन कर रहे हो और जो घट रहा है वो बोल रहे हो और परमात्मा के बारे में बोल रहे हो, तो उसमें उनका क्या फायदा है, वो तो परमात्मा की बात कर रहे हैं ना। उल्टा वो तो जो भी मुझे फोन करते हैं ऑनलाइन में बताते हैं तो उनका कितना मकसद अच्छा होता है, भलाई का मकसद होता है, भलाई का, और वो उसमें वही बताते हैं कि हम कहाँ गए, कहाँ भटके, कितने धोखे हमने ये किया, कितने धोखे में हम आ गए, कितने लोग हम फंसे, कितनों ने हमको फंसाया, लेकिन कुछ नहीं है। तो कम से कम ये आपकी वाणी सुनकर बाकी लोग जागरूक होते हैं ना। हाँ जी। अगर वो कहीं फंस जाना चाह रहे हैं या फंसते जा रहे हैं तो वो भी संभालेंगे ना, उनका भी आगे वाला जो जीवन है, उम्र है, तो कम से कम वो जल्दी शाने हो जाएंगे और वो गलत रास्ते पे नहीं जाएंगे, तो उनका जीवन बच जाएगा, उनका जीवन सुधर जाएगा, तो उसका पुण्य भी आपको ही मिलेगा ना। कि नहीं, वो जो बोल रही थी बराबर, तो मैं भी गलत रास्ते पे जा रहा था, मुझे कोई तो भी फंसा रहा था, कोई तो भी अलग ज्ञान दे रहा था, झूठा ज्ञान दे रहा था, तो मैं अच्छा हो गया, ये प्रवचन मुझे मिल गया, मैं संभल गया। तो ये जो लोग उनकी तरफ से बोल रहे हैं ना, तो वो फायदा लोगों को हो रहा है ना, बाकी लोगों को। जैसे आपका प्रवचन दूसरों को फायदेमंद है, फिर वो भी करते हैं तो उनका भी वो अलग कोई अनुभव होता है, वो भी शेयर करते हैं, तो उससे क्या हो रहा है, ये इतने हजारों प्रवचन में फिर हजारों लोग ऐसा समझो, तो सबकी कहानी अलग अलग है और एक दूसरे को घर बैठे वो मिल रही है ना। हाँ जी। तो और उससे यही भी परीक्षा होती है कि हम सचमुच में जो भी कुछ कर रहे हैं, या हमने कोई गुरु किया है या नहीं किया है, या गुरु करने का विचार कर रहे हैं, या परमात्मा के बारे में विचार कर रहे हैं, या आत्मा क्या होती है, या परमात्मा क्या होता है, या लोग क्या होते हैं, गुरु क्या होता है, वगैरह वगैरह। तो इसमें सब कुछ मालूमात हो जाती है और वो भी जागरूक हो जाते हैं, यानी कहीं फंसते नहीं है। अगर इतने प्रवचन होकर भी प्रवचन भी पूरे सुन, मुझे तो 1,01,000 तक का मैं कहता हूँ, 1,01,000 तक का जो भी मेरा प्रवचन सुनेगा, ये बातचीत वाले प्रवचन नहीं है, प्रवचन का अर्थ अलग होता है। प्रवचन माने ये तो बस गुरु दीक्षा, पता नहीं परमात्मा ने कहाँ से एक आपको वो दिया गुरुजी, सबको आपने सार सब लखा दिया गुरुजी, बहुत बहुत आपका कोटि कोटि प्रणाम गुरुजी, मैं तो बस धन्य हो गई गुरुजी। देखो ये प्रणाली भी कैसी परमात्मा ने निकाली, ये किसको मालूम भी नहीं था कि ऐसा भी प्रवचन हो सकता है, बातचीत ये प्रवचन हो सकता है, ऐसा किसी ने सोचा है क्या? नहीं। और देखो आपने ही फोन किया ना, तो आपका फोन का एक ना एक वैसे की वैसा ही रिकॉर्डिंग में जाता है और वैसे की वैसा लोगों को सुनाई में जाता है, तो उसमें तो कोई काट छाट नहीं होती है, कोई मान बढ़ाई नहीं होती है, तो जो सच है वही लोगों के पास जाता है और फिर उससे उन लोगों को फायदा मिल जाता है। तो या उन जागृति में आ जाते हैं और क्या अच्छा और क्या बुरा वो उनको समझ में आता है। यहाँ कोई लेने देने की कोई बात ही नहीं है, कोई मंत्र तंत्र यंत्र की तो बात ही नहीं है, कोई गंडे तोड़ा तायत बोलते हैं, कोई भस्म बोलते हैं, कोई अंगारा दोपारा बोलते हैं, कोई रक्षा बोलते हैं, विभूति बोलते हैं, ये भी कुछ बात नहीं है, बराबर।
कोई आपको शुद्धतम परमात्मा की बात है, शुद्धतम। कोई साधना नहीं करनी है, कोई जल्दी नहीं उठना है, या कोई अलग कोई नियम धारण नहीं करने हैं। आपका जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, फिर आपको जैसा परमात्मा बुद्धि देगा बस उसी के हिसाब से चलो, उसी के मार्ग से चलो। और परमात्मा देखो, लोगों को परमात्मा समझता नहीं है। बहुत सारे धर्म ऐसे भी है कि परमात्मा ने ऐसे नियम हमको लगा दिए हैं कि दिन भर में ये ऐसा करो, वो करो, ऐसा सो, ऐसे खा लो, ऐसे पी लो, ऐसे रहो, ऐसे बातचीत करो। स्त्री को अलग बता दिया गया है, पुरुष को अलग बता दिया गया है, छोटे बच्चे के लिए परमात्मा ने अलग नियम बनाए हैं। तो परमात्मा कोई नियम नहीं पर देता। तो जो भी ये बोल रहे हैं ना, और परमात्मा का ठप्पा लगा देते हैं उनके ऊपर, तो ये गलत बात है। वो कोई परमात्मा नहीं होता। देखो, परमात्मा समझने के लिए एक बात हमेशा याद रखो, परमात्मा कोई भी परमात्मा अपने बच्चों के ऊपर कोई भी नियम नहीं देता, यानी बच्चों को कोई भी कष्ट नहीं देता, और वो भी खुद उनके पास सहज में आ जाता है, माने उसकी तरफ से वो आ जाता है। वो बच्चों को इतना भी नहीं करने देता कि तू मेरे लिए कुछ तो भी कर, या मेरे लिए कोई कदम बढ़ा के आ जा, 2 कदम भी। तो वो बोलता है कुछ करना ही नहीं, बस तेरा जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, मैं बराबर तुझे प्राप्त जैसा होने वाला हूँ वैसा बराबर उस टाइम होगा, तू प्रतीक्षा कर, और मेरे लिए तू कुछ मत कर, तेरा काम धंधा तू कर, सच्चाई से तू चल, सच्चाई के रास्ते पे तू चल, मैं सब कुछ देख रहा हूँ, बस मैं बराबर तुझे मिल जाऊंगा, और मिल जाऊंगा तो उसी टाइम तुझे वो ज्ञान भी होगा कि हाँ सचमुच में मेरे अंदर परमात्मा उतर गए हैं, बराबर। तो उतना वो कर रहा है। तो एक बात कभी भी ये करो कि बहुत सारे ऐसे धर्म हैं कि नहीं, हमारे धर्म में ऐसा कहा है, परमात्मा ने ऐसे नियम lगा दिए हैं, ये लगा दिए, तो वो परमात्मा नहीं है, वो परमात्मा नहीं है, वो परमात्मा नहीं है, अलग कुछ होगा, अलग कुछ होगा। तो बात कितनी साफ है। तो उनके धर्म से कोई आपको मोक्ष मिलने वाला नहीं है, बराबर। तो कोई ऐसे भी धर्म है मोक्ष की क्या बातें कर रहे, जो मोक्ष की इच्छा नहीं करता, बोले यही हमारा धर्म कहता है कि मोक्ष की इच्छा ही मत करो, ऐसे भी धर्म है। तो धर्म माने अलग अलग प्रकार के विचार जो बोलते हैं ना, विचारों का संगठन है, संगठना है, अलग अलग विचार, हम उसको धर्म कहते हैं। और उसको धारण करते। धर्म का मतलब धारण करना, धर्म का मतलब नियम। लेकिन परमात्मा नियम में आता ही नहीं, माने धर्म में आता नहीं, कितनी सहज बात है। देखो, हर धर्म कुछ न कुछ नियम बताता है। और वो बोलता है कि ये जो नियम देना परमात्मा ने हमें दे दिए है, तो वो झूठ बात है। कोई परमात्मा नियम नहीं देता, तो उनके पास कोई परमात्मा नहीं, अलग कुछ होगा, वो जाने और उनका धर्म जाने। वो परमात्मा के नाम पर वो बोलते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। परमात्मा क्यों किसी को अपने नियम में और परमात्मा नियम माने क्या है, ये नियम कहाँ चलते हैं, प्रकृति में चलते हैं ना, प्रकृति में चलते हैं। यानी कोई नियम देता है माने वो अपने बच्चों को प्रकृति में रहने को प्रेरित करता है, ऐसा उसका अर्थ हो गया ना। अगर अपने बच्चों को ये जो प्रकृति है, ये जो दुख देने वाली प्रकृति है, इसमें से उसको निकालना है, ये मोह माया से उसको निकालना है, तो वो क्यों प्रकृति वाले नियम बताएगा। तुम ये 10 बार करो दिन में, रात में 10 बार ये करो, ये ऐसा करो, ये वैसा करो, तो वो कोई परमात्मा नहीं है, बराबर। कोई तो धर्म तो ऐसे है, स्त्रियों के बारे में तो बोलते बस स्त्री या माने एक मशीनी है, बस मशीन का जैसा वो एक वस्तु है, जैसा हम उसका उपयोग करते उपभोग करते वैसा भी तो है ना, चल रहे हैं ना, उनके भी धर्म चल रहे हैं ना। हाँ जी। उन्होंने यानी उनके धर्म में सिर्फ पुरुष के लिए ही बताया गया है, लिखाया गया है, और उसमें परमात्मा का ठप्पा लगा दिए है कि परमात्मा ने ही ऐसा बताया है। तो देखो परमात्मा क्यों स्त्री और पुरुष अलग करेगा। हाँ जी। अरे उसके लिए तो उसने तो एक इंसान बनाया गुरुजी, सिर्फ एक मनुष्य बनाया।
तो मुझे यही कहना है कि पहले के जमाने ये नहीं समझता था, तो उतना साइंस भी आगे नहीं था, लेकिन आज तो सब कुछ समझता है कि स्त्री और पुरुष एक ही है। दोनों के पुर्जे भी एक में को लग सकते हैं कि नहीं। एक की किडनी किसी पुरुष की किडनी किसी स्त्री को तो बैठती है कि नहीं। हाँ जी। या कोई खून हो, किसी स्त्री का खून किसी पुरुष को चलता है कि नहीं। चलता है। माने अलग है क्या? दोनों कुछ भी अलग नहीं है, आकारों में अलग है, लेकिन बीच वाला जो भी कुछ है ना वो तो शरीर का है ना, या एक दूसरे को का काम आने वाला है ना। माने परमात्मा ने स्त्री और पुरुष दोनों भी बराबर ही बनाए हैं, दोनों को बराबर दर्जा दिया है। लेकिन ये कुछ धर्म वाले बोलते कि स्त्री या एक गुड़िया है, बस उसके साथ खेलना है बाकी। लेकिन उस गुड़िया से ही आप जन्म ले रहे हो ना, तो अगर आपने उसको गुड़िया समझे तो आप क्या हो गए? गुड़िया से तो गुड़िया जन्म लेगा ना। तो देखो ना कितना क्या बोले बड़ा एक ये है विचार है, अलग ही विचार है। ऐसा होता क्या? ऐसा परमात्मा करेगा कि नहीं? ऐसा नहीं करेगा ना। तो स्त्री कोई मशीन नहीं है, स्त्री कोई गुड़िया नहीं है, या कोई खेलने की पुरुषों के लिए खेलने की वस्तु नहीं बनाई है। अगर वही मशीन है तो उसी मशीन से आपने जन्म लिया है, तो आप भी मशीन ही हो। आप कोई अलग नहीं बने। मशीन को ही जन्म देगा कि नहीं? हाँ जी गुरु। कितनी सहज बात है। तो ऐसा कुछ नहीं। तो मुझे इतना ही कहना है, परमात्मा जो होता है उसके लिए ये धर्म की कोई बाधा नहीं होती, या कोई धर्म आड़े नहीं आता, बराबर। या कोई धर्म कहेगा कि नहीं हमारे धर्म के अंदर ही परमात्मा है, तो बात ये ठीक है। आपके इसमें परमात्मा है तो फिर नियम क्यों लगाए? परमात्मा क्यों नियम लगाए? कोई नियम लागू नहीं होते हैं। हाँ, आप नियम लगाओ, समाज अच्छा चले उसके लिए नियम लगाओ, वो अच्छी बात है। कर्म अच्छे करो। हाँ, समाज अच्छा चले, देश अच्छा चले, संस्कृति में चले, संस्कृति रहना चाहिए। हर धर्म में एक दूसरे का आदर करना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा उन्होंने कहा कि ये नियम ही ऐसा चलने के लिए परमात्मा ने ही बनाए, तो वो गलत है। परमात्मा ने कोई नियम नहीं बनाया। परमात्मा क्यों नियम बनाएगा? या परमात्मा ने अगर नियम बनाए, प्रकृति में ही नियम होते, माने परमात्मा प्रकृति में रहने के लिए बोल रहा है क्या? नहीं बोल रहा है। तो कहना का इतना ही मतलब है कि वो अपनी बातें परमात्मा के नाम पर खपाते हैं, बाकी कुछ नहीं है। तो यही हमें समझना है, बराबर जी। बस इतना ही। चलो ठीक है। गुरु जी मुझे बोलो। कबीर विजक व्हाट्सएप पे मेरे। चलो आपका व्हाट्सएप है? हाँ, व्हाट्सएप नंबर यही है मेरा गुरु जी। हाँ चलो ठीक है, फिर आपको डिफॉल्ट आ जाएगा, मिल जाएगा बस। चलो ठीक है। आपको और आपके परिवार के लिए शुभ शुरुआत। सत साहिब जी, सत साहिब जी, सत साहिब जी।